हिंदी का हो गया। इंग्लिश का आज का 4th नंबर टेस्ट है आप लोगों का। 51 नंबर की एक्सरसाइज मिस्टर वॉइस चेयरमैन। रेडी स्टेडी गो। कौन बॉडी में वैसा नहीं मुझे बोल दो यार वेट करो एक बार।
2 मिनट का खेल हो रहा है। धीरे हो गई है फिंगर्स आप लोगों की। हाँ जी 42.8 87.8। लाइन मिस हो गई। 100 मिस हो गई दादा। 38.7 75.1। लाइन मिस हो गई आपकी। लाइन मिस हो गई। लाइन मिस हो गई। नीचे देखो, नीचे निकालो। देखो ये देखो स्टार्टिंग में हो गई। ये भी अगर लाइन अगर बीच में मिस होती ना तो ये 0 नहीं दिखाता, लेकिन ऊपर निकालो। अब देखो थोड़ा सा ऊपर निकालो। ये देखो स्टार्टिंग के अंदर ही हो गई। 44 नहीं 48 है। 48 क्रॉस। कोई बात नहीं। 42.8 86.8 45.5 87.2 51.6 88.7 42.2 74.2 53.2 83.2। हाँ जी 41.8 86.2। एक और इसे सुधरी है पहले से, अच्छी हुई है आपकी। 47.8 92.1 35.9 92.2 41.5 88.3 29.1 79.5 40.6 84.6 51.4 89.9। बाजू मार गया वो। 41.3 89.4 45.7 91.4। हिंदी की सुधारने की ज़रूरत है, बाकी तो सही है हमारा, है ना। 54.9 87.6 40 और 79। लाइन मिस हो गई क्या दादा, है ना। 48.4 86.8। क्या है हाँ जी 54.9 है ना। 54.9 तो उनकी है। 54.9 से ज़्यादा है क्या? रंगलाल कितनी आई थी? है 53। 54 की तो उनकी है। क्या नाम बताया था? पंकज। 2 नंबर पे रंगलाल कितनी आई है? 53। फिर 52 51 जितेंद्र की 51। आपकी कितनी आई है?
पूरी 51 फिक्स। जितेंद्र आपकी 51.4, 3 नंबर पे जितेंद्र है। एक बार फिर से आज पंकज के लिए ज़ोरदार तालियां बजा दो। आज फर्स्ट टाइम हिंदी और इंग्लिश दोनों में फर्स्ट पंकज ही आया है।